नमस्कार दर्शकों, अगर आपके कानों में साई साई सी आवाज आती हो तो शून्य मुद्रा की शून्य शून्य मुद्रा को इस तरह से किया जाता है। अपने दोनों हाथों की दूसरी उंगली को अपने अंगूठे से इस तरह से जोड़ दीजिए यहाँ पे और ऐसे अंगूठा इस पे रख दीजिए। फिर ध्यान में चले जाइए करीबन 5 से 10 मिनट तक। अपनी आंखें खोलिए और विश्राम पोजीशन में जाइए। ऐसा करने से आप देखेंगे आपके कानों में जो साई साई सी आवाज आ रही है वो कम होना शुरू हो जाएगी।